दोस्तों, आज हमारे पास महिंद्रा की बोलेरो BS6 गाड़ी है। इसमें DF का एरर आ रहा है। इसमें यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है DEF एरर, नो स्टार्ट 700 किलोमीटर। तो इसका जब हमने स्कैनर में डायग्नोस करा है तो इसमें आप देख सकते हैं कोड इसके SCR इंड्यूसमेंट स्टार्ट इन्फो 1, SCR इंड्यूसमेंट लेवल 2 एक्टिव 800 किलोमीटर, 700 किलोमीटर्स एंड 300 किलोमीटर्स लेफ्ट। उसके बाद इसमें और भी बहुत सारे कोड हैं। ये SCR इंड्यूसमेंट स्टार्ट इन्फो 2 और इसमें ये नीचे दो कोड आ रहे हैं, इनके टेस्ट पेंडिंग में आ रहा है। DF मीटरिंग कंट्रोल अंडर प्रेशर एरर विथ स्लो डिबाउंसिंग अपर प्रेशर थ्रेशोल्ड, ऐसा का ऐसा इसमें लोअर प्रेशर का भी आ रहा है। तो आइए इससे हम डायग्नोस करते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। स्टेप बाय स्टेप हम आपको सारी चीज़ें बताएंगे और वीडियो के माध्यम से अगर आपको कोई चीज़ क्लियर नहीं होती है तो हमारे डिस्क्रिप्शन में नंबर भी है, उस पर आप डायरेक्ट कॉल करके भी हमसे पूछ सकते हैं कि कैसे क्या बीमारी निकली और क्या हुआ। हमने इसका तो दोस्तों यहाँ पे हमने इसका डोजिंग मॉड्यूल खोला है, जिससे जो यूरिया जो स्प्रे होता है इसमें इसके यहाँ डोजिंग वाल्व जहाँ लगता है यहाँ पे यूरिया पूरा जम गया था। हमने इसको पूरा साफ़ करा है। इसके बाद अब हम इसका डोजिंग वाल्व भी साफ़ करेंगे। डोजिंग वाल्व भी इसका पूरा चौक हो रहा है, ये देख सकते हैं आप। इसका डोजिंग वाल्व पूरा चौक हो रहा है। डोजिंग वाल्व के साथ डोजिंग वाल्व जिसमें लगता है वो भी पूरा चौक हो रहा था, तो उसको तो हमने क्लीन कर दिया है। तब हम डोजिंग वाल्व क्लीन करेंगे। उसके बाद अभी साइलेंसर जो है गाड़ी चल के तो इसका कैथलेटिक बहुत गर्म है, बहुत ठंडा होता है। फिर हम इसके प्रेशर प्रिपरेशन टेस्ट, DF लीक टेस्ट, ये सारे टेस्ट करेंगे, जिसके आगे हम आपको दोस्तों हमने ये चेक कर लिया है। अब हम इसका जो DF का टैंक, उसका जो मोटर रहती है उसको चेक करेंगे। तो दोस्तों हमने यहाँ पे इसका जो टैंक का जो कवर आता है वो कवर हमने खोला है। तो कवर खोलने के बाद हमको पता चला है कि यहाँ पे जो यूरिया मोटर में जो पाइप लगती है वहाँ से इसका यूरिया लीकेज हो रहा है। तो जैसे ही कैथलेटिक इसका ठंडा होता है उसके बाद हम लीक टेस्ट भी करेंगे DF का, ताकि हमको पता चल सके कि वहाँ पे चौक होने की वजह से यहाँ लीक हो रहा है या फिर पाइप इसमें क्रैक है या कुछ है। कवर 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 दिखा, ये देख सकते हैं, ये यहाँ पे लीक की वजह से पूरा हाँ ठीक है। पाइप भी पता कर लो। हाँ, कहीं करते हुए कल इधर 2 मिनट वो ले कुछ को पकड़ने में अंदर दबा रख। हाँ ये दबा रख हाँ दबा रख, बस ठीक है, इतना दबा रखना। तो यहाँ पे हम गर्म पानी की मदद से जो डोजिंग वाल में जो यूरिया जम गया है, चौक हो गया है, उसको हम क्लीन कर रहे हैं। जो यूरिया की जो पाइप थी, यूरिया की पाइप लीकेज हो गई थी यहाँ से। अभी तो हमने इसको पैक कर दिया है, पर यहाँ पे हमने यूरिया की पाइप लीकेज हो गई थी तो उसको हमने रिपेयर कर दिया है और इसकी जो प्रॉब्लम थी वो निकल चुकी है। और जो इसमें पहले कोड आ रहे थे, इसमें वो कोड भी अब हिस्ट्री में जा चुके हैं। कोड भी अब हिस्ट्री में आ गए हैं।
यहाँ हमारा जो एरर आ रहा था वो एरर भी हट चुका है। यहाँ पे अब सारे टायर के प्रेशर और ये सब आ रहे हैं। एरर जो भी था वो हट चुका है।